गाइस, धूल भरी आंधी, विंड स्टॉर्म, सैंड स्टॉर्म, साइक्लोन, बिजली चमक रही है, धूल भरी आंधी चल रही है, तूफान आ रहा है, वो सब कुछ जो आप कह सकते हैं वो हो रहा है अभी। और ये जयपुर में हो रहा है और सडन ये ऐसा हो जा रहा है। अब आप देखिए कि आगे का मौसम, अब इससे मौसम तो ठंडा हो जाता है, लेकिन आप ये देखिए कि इससे और जो आवाजाही और सामान आम जनमानस उसका नुकसान हो जाता है। ये एक इशू है। तो अगर बस धूल भरी आंधी ना चले, ठंडी हवाएं चले, तो बस गर्मी से निजात मिले। और देखिए बिजली चमक रही है तो पानी भी बरसेगा बहुत।